الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم صدق الله العلي العظيم इस सूरत का नाम सूरह यूसुफ है और ये सूरत भी मक्की है। मक्की सूरतें वही हैं जो हिजरत से पहले नाजिल हुई हैं और अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत में बड़ी तफसील के साथ हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान फरमाया है। जैसा कि अर्ज किया जा चुका है कि कुरान का अंदाज आम अफसानों, नाविलों और किस्सों की तरह बिल्कुल नहीं है। कुरान ने दीगर अंबियाई किराम के वाकयात बयान किए हैं, लेकिन उनकी जिंदगी का वही पहलू बयान किया है जिसमें इंसानों के लिए कुछ इबरत थी या नसीहत थी या उनके लिए कोई चीज जरूरी थी। बीच के वाकयात हजफ कर दिए हैं। कुरान का ये अंदाज बिल्कुल नहीं है कि वो पैदाइश से शुरू करे और किसी की वफात तक बतौर किस्सा बयान करता चला जाए। लेकिन जब सहाबा ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की और कुफार ने एतराज उठाया कि ये तो कोई किस्सा ही बयान नहीं करते, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर कहा कि हम आपको बेहतरीन किस्सा बयान करते हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम का है। लेकिन कुरान का अपना अंदाज है। कुरान करीम अल्लाह तबारक व तआला की किताब है। कितना बेहतरीन किस्सा होगा इसे खुद अल्लाह तबारक व तआला अहसन अल कसस कह रहा है कि सारे किस्सों में सबसे बेहतरीन किस्सा हम आपके सामने बयान कर रहे हैं। जैसा कि अभी मुफ्ती अमीन अफसर साहब ने बयान फरमाया कि इस किस्से के सिलसिले में लोगों ने बड़ी कमी और ज्यादतियां की हैं। बनी इसराइल कहा जाता है यहूदियों को, जब उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की किताब के साथ ही नाइंसाफियां की तो किसको वो छोड़ेंगे। इसलिए इस दास्तान को बयान करते हुए जिन लोगों ने दास्तान मुरतब की उसमें बनी इसराइल की रिवायात को दाखिल कर दिया जिनका अल्लाह तबारक व तआला की किताब और नबी की हदीस से कोई ताल्लुक नहीं है। हम कुरान सामने रखकर अहदीस को पेश नजर रखते हुए यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को सिर्फ किस्से की हैसियत में नहीं पढ़ेंगे बल्कि इसमें जो इबरत है, जो अहकामात हैं, जो मालूमात का इसमें खजाना है उसे हम इख्तियार करेंगे और अमल करने की कोशिश करेंगे। शुरुआत हरूफ मुकत्तआत से। अलिफ लाम रा, अलिफ लाम रा, अल्लाह ही जानता है कि इसके क्या माना है। तिलका आयातुल किताबिल मुबीन,
یہ ایک کھلی ہوئی کتاب کی آیتیں ہیں, اشارہ ہے قرآن کی طرف. یہ جو آیتیں اب پڑھی جا رہی ہیں یہ کیسی کتاب کی آیتیں ہیں جو بالکل واضح ہے, کھلی ہوئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, کوئی پوشیدگی نہیں ہے, سب کچھ بالکل اوپن ہے, سارا کھلا ہوا ہے. انا انزلناه قرآنا عربيا, یقینا بے شک ہم نے اس قرآن کو, بے شک ہم نے اتارا ہے اس کو قرآن فصیح بنا کر. فصیح کہتے ہیں ایسی زبان کو جو بالکل صاف ہو, جس میں کوئی پوشیدگی نہ ہو. لوگ اس کا ترجمہ قرآن عربیاً بھی کہتے ہیں کہ ہم نے قرآن کو عربی زبان میں اتارا ہے, وہ بھی ترجمہ ہو سکتا ہے, مگر اس کے لحاظ سے قرآن محدود ہو جائے گا عربی زبان کے لیے, لیکن قرآن تو آیا ہے تمام اقوام عالم کے لیے. تو اشارہ یہ ہے کہ ہم نے ایک ایسا قرآن نازل کیا ہے جس کی زبان بہت صاف ہے اور بہت واضح ہے, کیونکہ عربوں کے یہاں آج بھی مختلف قسم کی عربی پائی جاتی ہے. شہروں کی عربی الگ ہے, دیہاتوں کی الگ ہے, لبنان کی الگ ہے, سوریا کی الگ ہے, مصر کی الگ ہے, عراق کی الگ ہے. تو الگ الگ قبیلوں کی الگ الگ زبانیں تھیں, جیسے آپ حضرات کے یہاں آندھرا کی اردو الگ, تو آپ کے کرناٹکا کی الگ, دہلی کی الگ, لکھنؤ کی الگ, تو ہے اردو ہی لیکن اردو کا الگ الگ انداز ہے. ایک اردو وہ ہے جو کتابوں میں لکھی ہوئی ہے اور ایک وہ ہے جو ہماری زبانوں پر جاری ہے. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کو عربوں کی اس زبان میں اتارا جو بہت زیادہ فصیح تھی. ایسی کوئی زبان دنیا میں موجود نہیں تھی جس طرح وہ عربی زبان تھی لغت قریش, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو نازل فرمایا. اور آج بھی جو قرآن کی عربی ہے بہت اعلیٰ درجے کی عربی ہے. اس لیے آپ عرب کے عام لوگوں کو بات کرتے ہوئے دیکھیں تو سمجھ میں نہیں آئے گی, لیکن عرب کے علماء کو جب آپ گفتگو کرتے ہوئے سنیں یا ان کی تقریریں سنیں تو ان کا لب و لہجہ وہی ہے جو یہاں کے کسی عالم کا قرآن و حدیث کا ہوتا ہے, ورنہ عام زبان ان کی عجیب و غریب ہوتی ہے. اصل قرآن کریم نے پانی کو ماؤن کہا ہے. اب عرب میں آپ چلے جائیے تو وہ ماؤن نہیں کہیں گے, عام آدمی مویا مویا کہتے نظر آئے, مویا مویا. اب یہ مویا کیا ہے؟ ہم لوگ حج پہ گئے تو وہاں آواز لگ رہی تھی مویا مویا, میں نے کہا مویا کیا کہہ رہے ہیں, جب ہاتھ میں دیکھا پانی ہے ان کے تو پھر مجھے سمجھ میں آیا کہ وہ ہو یہ ماؤن کی جگہ مویا کہہ رہے ہیں. معاون اب قرآن نے تو اب ہم نے معاون پڑھا ہے, مویا کہیں پڑھا ہی نہیں. کہیں انہوں نے زبان بدل دی ہے, جیسے اردو بدل جاتی ہے. آج کی جو اردو ہے شہروں کی اردو میں انگلش مکس ہو گئی ہے, آدھی اردو ہے آدھی انگلش ہے, دروازہ اوپن نہیں ہو رہا. ابھی اوپن کون سی زبان کا لفظ ہے؟ بیچارہ کو اردو پڑھا لکھا آ جائے تو اس کی سمجھ میں نہیں آئے گا. تو بہت سی چیزیں اردو انگریزی میں شامل ہو گئیں. تو اللہ رب العزت نے فرمایا انا انزلناہ قرآنن, ہم نے اتارا ہے اس کو ایک ایسا قرآن بنا کر جو فصیح ہے, واضح ہے بالکل, لعلکم تعقلون, تاکہ تم سمجھ لو, کوئی ابہام نہ ہو, کوئی پریشانی نہ ہو. یہ کہہ کر اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے شروعات کی اور پہلے بیان کیا نحن نقص عليك احسن القصص, ہم آپ کے سامنے, ہم آپ کے سامنے قصوں میں ایک بہترین قصہ, ایک سب سے حسین و خوبصورت قصہ ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں. بما اوحینا الیک ھذا القرآن, اس قرآن, اس قرآن کے ذریعے جو ہم نے آپ پر وحی کے طور پہ نازل کیا ہے. بما اوحینا, اس وحی کے ذریعے, تو قرآن میں ہم اب اس قصے کو بیان کر رہے ہیں. وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ, گرچہ آپ اس سے پہلے ناواقف تھے اور آپ کو اس قصے کا علم نہیں تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب اترتی چلی گئی اور آپ نے یوسف علیہ السلام کا قصہ بیان کرنا شروع کیا. شروعات ہوتی ہے
यूसुफ अलैहिस्सलाम के बचपन से। यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्र अभी छोटी ही है, 10-11 साल की उम्र है कि अल्लाह तबारक बताला उनको एक ख्वाब दिखाता है, और ख्वाब वो ये देखते हैं कि 11 सितारे, चांद और सूरज उनको सजदा कर रहे हैं। बाज ख्वाब ऐसे रोशन होते हैं कि इंसान बेचैन हो जाता है उन्हें बयान करने पर, और उसकी अजीब कैफियत दिल पर पैदा हो जाती है। तो अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बचपन में ख्वाब देखा, उसको अपने अब्बाजान याकूब अलैहिस्सलाम से बयान किया। याकूब अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक पताला के नबी हैं और नबी की औलादें हैं। ये एक ऐसा घराना है जिनके ऊपर तक नबी हैं। अगर आप ऊपर देखें तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, और इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हैं याकूब अलैहिस्सलाम। तो हजरत इब्राहिम का कितना ऊंचा मकाम है, दादा भी नबी हैं, बाप नबी हैं, खुद नबी हैं, और अब बेटा ख्वाब देख रहा है कि 11 सितारे और चांद और सूरज उनको सजदा कर रहे हैं। ख्वाब भी हकीकत रखते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वही का सिलसिला तो खत्म हो गया, इल्लल मुबशिरात, लेकिन अभी बिशारतें और खुशखबरियां बाकी हैं। वो बिशारतें क्या हैं? वो मोमिन के सच्चे ख्वाब हैं। ख्वाब को नबूवत का 46वां हिस्सा करार दिया गया। तो अब वही तो नहीं आएगी, लेकिन मोमिनों को अल्लाह तबारक व तआला ख्वाब के जरिए से चीजों को बताएगा। तो ख्वाब की भी अहमियत है। ये ख्वाब अल्लाह ताला ने अहले ईमान को भी दिखाए हैं और काफिरों को भी दिखाए हैं। ख्वाब उनके भी पूरे हुए हैं और अहले ईमान के भी पूरे हुए हैं। तो ख्वाब की एक हकीकत है। 3 तरह के ख्वाब होते हैं। एक ख्वाब तो वो है जो अल्लाह की तरफ से दिखाया जाता है, जो बिल्कुल वाजे होता है, और एक ख्वाब वो होता है जो शैतान की तरफ से उसके असरात से दिखाई देता है, जो खौफनाक, डरावना और भयानक होता है। इसी तरह एक ख्वाब वो होता है जिसमें अपने ख्यालात और अपने तसव्वुरात शामिल हो जाते हैं। दिन में कोई चीज जहन पे नक्श कर गई और उसी को वही छाई रही और नींद में वही आ गई। तो ये 3 तरह के ख्वाब होते हैं। एक ख्वाब अल्लाह की तरफ से आता है जिसमें फरिश्तों की मदद शामिल होती है, एक शैतानी असरात से होता है, और एक खुद इंसान के अपने तखय्युल और अपने ख्याल की वजह से वो ख्वाब आ जाया करता है। ख्वाबों की ताबीर का इल्म भी अल्लाह तबारक व तआला ने अपने मखसूस बंदों को अता फरमाया है। जिन लोगों को अल्लाह ताला ने ख्वाब की ताबीर का इल्म दिया उसमें अंबिया किराम खास तौर पर हैं, और इनमें हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम भी हैं जिन्हें अल्लाह ने ख्वाबों की ताबीर का इल्म दिया था, और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी हैं। इनको भी अल्लाह ताला ने ख्वाब की ताबीर का अजीब व गरीब इल्म दिया था, जिसका तस्करा अगली आयतों में चल करके आएगा। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि यहां चूंकि ख्वाब का जिक्र इस आयत में आ रहा है, तो ये ख्वाब यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने बचपन में देख रहे हैं। फिरौन का जिक्र आपने सुना है कि फिरौन ने भी एक ख्वाब देखा था कि बैतुल मुकद्दस से एक आग आई, मिस्र में दाखिल हो गई, और उस आग ने बनी इसराइल के घरों को टच नहीं किया, लेकिन फिरौन और उसकी कौम के घरों में वो दाखिल हुई और जला के खाक कर दिया। इस ख्वाब को सुनकर फिरौन बेकरार और बेचैन हो जाता है, और उस जमाने के ख्वाब के ताबीर देखने वालों को बुलाता है, मुआब्बिरीन को दावत देता है और पूछता है कि इस ख्वाब की ताबीर बताओ। लिहाजा उस वक्त ख्वाब की ताबीर देने वालों ने यह ख्वाब की ताबीर दी कि बैतुल मुकद्दस से इशारा है बनी इसराइल की तरफ, औलादे इब्राहिम की तरफ, इशारा है औलादे इसहाक की तरफ, बनी याकूब की तरफ, यूसुफ अलैहिस्सलाम के खानदान की तरफ, क्योंकि वहीं रहते थे, वहीं से आए हैं। मिस्र में यूसुफ अलैहिस्सलाम पहुंचे थे तो उनके बाद ही नस्ल वहां रही। तो उन्होंने कहा कि ये इशारा है बनी इसराइल की तरफ, और उस वक्त बनी इसराइल गुलाम थे, हुक्मरान
फिरौन और उसकी कौम किबती थी। लिहाजा कहने वालों ने बताने वालों ने बताया कि ये इशारा इस बात का है कि अब तेरा इख्तदार जाने वाला है और तेरी हुकूमत खत्म होने वाली है, बनी इसराइल तो बच जाएंगे और तुम सब के सब खत्म हो गए। उनके जरिए बनी इसराइल में कोई बच्चा पैदा होने वाला है जो अपनी कौम की क़यादत करेगा और उस अपनी कौम को लेकर फिर वो हुक्मरानी करेगा और तुम्हारा इख्तदार खत्म हो जाएगा और एक एक किबती खत्म कर दिया जाएगा, बनी इसराइल बचेंगे और तुम तबाह कर दिए जाओ। यही वो ख्वाब की ताबीर थी जिसकी बुनियाद पर फिरौन ने ये ऑर्डर जारी किया था कि मैं आज के बाद किसी बनी इसराइल के बच्चे को जिंदा ही नहीं छोड़ूंगा। और उसने कत्ल का ऑर्डर जारी किया था जिसमें बेपनाह बच्चे बनी इसराइल के कत्ल किए गए। तो बहरहाल उसने भी ख्वाब देखा और बिलाखिर वो ख्वाब की ताबीर पूरी हुई। एक दिन आया, मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जवां हुए, नबूवत मिली, किताब मिली और उसके बाद फिरौन समंदर में डूबा और सारे बनी इसराइल दरिया पार करके निकल गए। तो पता चला कि आग ने फिरौनियों को डुबो दिया, गर्क कर दिया और खत्म कर दिया और बनी इसराइल का कोई नुकसान नहीं हुआ। तो यहां भी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ख्वाब का तस्किरा है। ये मैंने उससे जोड़ा इसलिए है कि ख्वाब भी अपने आप में एक हकीकत रखते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बद्र की तरफ आप निकले हैं, ओहद की तरफ जब आप जा रहे हैं, तब भी ख्वाब देखा, और जब बद्र में निकल रहे थे तो आपकी फूफी हजरत सफिया ने ख्वाब देखा, आतिका ने ख्वाब देखा, आपने ओहद से पहले ख्वाब देखा कि आपके हाथ में जो तलवार है वो टुकड़े हो गई है और उसका कब्जा और दस्ता आपके हाथ में रह गया है। आपने इसकी ताबीर ये ली थी कि ओहद में मेरे खानदान से किसी की शहादत होगी और मेरी तलवार एक तरह से टूट जाएगी। लिहाजा वही हुआ कि हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शहीद हो गए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब इस तरह पूरा हुआ। जरा देखें, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, इज़ क़ाला यूसुफ ली अबी, वक्त याद करने के काबिल है। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा अपने अब्बा से, या अबती, ऐ मेरे अब्बा जान, इन्नी रायतु अहद अशर कौकबा, मैंने ख्वाब में देखा है कि 11 सितारे और सूरज और चांद, रायतु हुम ली साजिदीन, मेरी ताजीम कर रहे हैं, मुझे सजदा कर रहे हैं, यानी मेरी ताजीम कर रहे हैं। बस ये सुनते ही अब्बा समझ गए, चूंकि नबी के पास कैसी फिरासत और अक्ल होती है इससे आम दुनिया वाकिफ नहीं है। नबी की अक्ल भी कामिल, उससे ज्यादा अक्लमंद कोई नहीं होता, और नबी की फिरासत आला दर्जे की, समझ गए कि मेरे इस बेटे की शान निराली होने वाली है और अल्लाह तबारक व तआला इसे अजमतें अता फरमाएगा। फौरन उन्होंने ताबीर ली कि 11 सितारों से इसके 11 सितारों से भाई मुराद हैं, चांद और सूरज से मां और बाप मुराद हैं, इसका मतलब मेरे इस बच्चे की, इस बेटे की एक ऊंची शान होने वाली है, इसका रुतबा और इसका दर्जा बहुत बुलंद होने वाला है। कहा, या बुनैया, ए मेरे बेटे, ए मेरी बिटिया, ला तक्सुस रुया अला इख्वतिक, अपने इस ख्वाब को अपने भाइयों से बयान मत करना, फयकीदू लका कैदा, वरना तो फिर वो तेरे खिलाफ साजिशें करने लगेंगे, खुफिया तदबीरें करने लगेंगे। कैद कहा जाता है ऐसी तदबीर को जिसका दूसरे को इल्म ना हो, जिसे हम कहते हैं चाल चलना, साजिशें करना, प्लान तैयार करना, और तेरे खिलाफ प्लान तैयार करेंगे। और आगे वजह बता दी, इन शैतान लिल इंसानी अदुव्वुम मुबीन, बेशक शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन है। याकूब अलैहिस्सलाम समझ गए, वो जानते थे जाहिर है कि अपने बेटों के मिजाज से कौन वाकिफ नहीं होगा, लेकिन वो समझ रहे थे कि शैतान हार मानने वाला नहीं है। वो जानते थे कि मेरे बाप और मेरे दादा ने इस शैतान के बेखुबुन उखेड़ कर फेंक दिए हैं और इसके निजाम को जमीन से चलता कर दिया है और इसकी हर साजिश को नाकाम कर दिया है, तो वो यकीनन हमारे घर के अंदर दाखिल होने की कोशिश करेगा और
इन भाइयों को इस भाई का दुश्मन बना देगा। इसलिए फौरन कहा इन शैतान लिल इंसानी अदुवु मुबीन, बेशक शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन है। तो इस ख्वाब को अपने भाइयों के सामने बयान मत करना। शैतान की चालें कितनी जबरदस्त होती हैं इस बात को नबी समझ सकते थे, इसलिए वो समझ गए। मान अब्दुल माजिद दरियाबादी कहते हैं कि जब याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे से ही कह रहे हैं कि ख्वाब अपने भाई के सामने बयान मत करना वरना वो हसद का शिकार हो जाएंगे और आज ही से तेरे खिलाफ तदबीरें शुरू कर देंगे, तो जब नबूवत ज़ादों में ये बात पैदा हो सकती है तो फिर पीर ज़ादे और वली ज़ादे उनमें क्यों ना होगी, वहां क्यों ये चीजें नहीं हो सकती हैं। जब नबूवत के घराने के अंदर शैतान इस तरह की चीजें पैदा कर सकता है जिसके लिए पहले ही याकूब अलैहिस्सलाम रोक रहे हैं। अब शैतान क्या कर सकता था और उसने क्या करने की सोची है वो अगली आयत में आएगा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वकذلك يشتبيك ربك, और इसी तरह तेरा रब तुझे खास कर लेगा। इश्तिबा कहते हैं इंतखाब कर लेने को, सिलेक्शन कर लेने को, और इसी तरह तेरा रब तुझे मखसूस कर लेगा और तेरा इंतखाब कर लेगा। ويعلمك من تأويل الأحاديث, और तुझे तेरा रब गुफ्तगू के माना बताएगा। इससे मुराद है ख्वाबों की ताबीर भी, और इससे मुराद है कि गुफ्तगू जो लोग आपके सामने अपने मुकदमात लेकर आएंगे, अहदीस कहते हैं गुफ्तगू को, अहदीस गुफ्तगू, तो गुफ्तगू का अल्लाह तबारक व तआला तुझे समझने का सलीका अता फरमाएगा। तो गोया कि अल्लाह तबारक व तआला ने यहां बता दिया कि एक दिन यह आएगा कि तुम बादशाह बनाए जाओगे और बादशाह के सामने कजी और फैसले आते हैं, इधर मुद्दई होता है उधर मुद्दा आले खड़ा होता है, और उनके मुकदमात को समझने के लिए जहन चाहिए। हर शख्स जज नहीं बन सकता, हर शख्स काजी नहीं बन सकता, तो अल्लाह ताला वो इल्म भी अता फरमाएगा। वयुतिम्मु निअमतहु अलैका, और तुझ पर अल्लाह तबारक व तआला अपनी नेमत को पूरा करके रहेगा। नेमत से मुराद है यहां नबूवत, इल्म नबूवत, वाला आली याकूब, और याकूब अलैहि सलातु वस्सलाम की औलाद पर भी अल्लाह तबारक व तआला तुझ पर भी और उनकी आगे चलकर नस्ल पर भी, उनकी जो और औलादें होंगी परपोते और दूसरे और औलादें उन पर, यहां तक के आप देखें अल्लाह ने जो ये वादा किया था वो वादा कहां तक पूरा हुआ। आखिरी पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हजरत ईसा अलैहि सलाम का सिलसिला भी हजरत याकूब ही से मिलता है। सारे नबी और सारे रसूल याकूब अलैहि सलाम की औलाद ही हैं सिवाय मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। यूसुफ अलैहि सलाम से सिलसिला शुरू होता है, तो कोई भी नबी आया हो बिलाखिर उसका सिलसिला नसब जाकर याकूब अलैहि सलाम से मिल जाता है। वयुतिम्म निअमतहु, और अल्लाह तबारक व तआला अपनी नेमत को पूरा करेगा तुझ पर भी और याकूब अलैहि सलाम की औलाद पर भी। कमा अतम्महा अला अबवैका, जिस तरह उसने पूरा किया है तुम्हारे बाप और दादा पर, मिन कबलू, इससे पहले इब्राहिम पर, व इसहाका, और हजरत इसहाक पर, यानी याकूब अलैहिस्सलाम के वालिद पर भी और याकूब अलैहिस्सलाम के दादा पर भी, जिस नेमत को अल्लाह तबारक व तआला ने पूरा किया है। इन रब्बका अलीमुन हकीम, बेशक तेरा रब सबसे ज्यादा जानने वाला और सबसे ज्यादा हिकमत वाला है। तो यहां एक मसला यह भी बयान किया जाता है, उलमा कहते हैं कि अगर यह खौफ हो कि हम किसी के सामने अगर अपनी किसी नेमत का इजहार करेंगे और उस नेमत के इजहार से इस शख्स के दिल में हसद और जलन पैदा हो जाएगी तो उस नेमत का वो इजहार न करे। हालांकि कुरान ने दूसरे मकाम पर यह कहा है वह अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, और आप अपने रब की नेमत को बयान कीजिए, अल्लाह ने मुझे ये इनाम किया, ये इनाम दिया, ये इनाम किया। लेकिन इस आयत की रोशनी में ये भी है, वहां कहां बयान किया जाए, जहां ये महसूस ना हो कि सामने वाला उस नेमत के इधार के बाद साजिशें करने लगेगा, तो वहां बयान न करें बल्कि वहां अपनी नेमत को छुपा जाए। क्योंकि हासिद का हसद खा जाता है इंसान को, इसीलिए कुरान मुकद्दस में जो आखिर की दो सूरतें हैं
जिनको मुअव्वज़तैन कहा जाता है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब सहर और जादू किया गया था तो उस सहर के असर को उतारने के लिए जो बतौर रुकिया और मंत्र के आई हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने उस सूरत में एक बात यह भी कही है कि अल्लाह तबारक व तआला की आप पनाह मांगे, वमिन शर्रि हासिदिन इदा हसद, मैं पनाह मांगता हूं अल्लाह तबारक व तआला की हासिद के, हसद के शर से, क्योंकि हासिद का जो हसद है उसका शर बहुत खतरनाक है। जिस तरह लकड़ी के पास कोई आदमी खड़ा हो जाए और वो जल रही हो तो पूरे जिस्म को जलाने लगती है, इसी तरह जो हसद करने वाला जब हसद करता है, फसरीन ने इसकी तफसीर में बड़ी अजीब और गरीब बात लिखी है कि जब हासिद किसी से हसद कर रहा होता है और उसके दिल में जो आग लग रही होती है तो इस आग की तपिश इस शख्स के पास भी पहुंचती है जिससे हसद किया जा रहा है, लिहाजा इसका दिल कभी कभी बिल्कुल बेकरार है, उचट रहा है, परेशान है और उसे महसूस भी नहीं हो रहा कि हो क्या रहा है, लेकिन पता यह चला कि कोई शख्स उससे हसद कर रहा है और हसद की आग इसको तकलीफ पहुंचा रही है। मोमिन शर्री हासिदिन, और हसद करने वाले के शर से, इदा हसद, जब वो हसद करे, क्योंकि जिस वक्त वो हसद कर रहा होता है तो उस वक्त अजीब व गरीब कैफियत इस पर पैदा होती है। इसलिए ये जो दो सूरतें हैं, इन दो सूरतों को हम में से हर एक को पढ़ना चाहिए, मगर हम पढ़ते नहीं। ये दोनों मुअव्वज़तैन कहलाती हैं। मुअव्वज़तैन का मतलब है पनाह में जिसकी दे दिया जाए, जैसे हम तावीज कहते हैं ना, तावीज भी तो इसी से बना। ये दो सूरतें मुअव्वज़तैन हैं जिनमें बंदा अल्लाह की पनाह में जाता है। अऊज़ु कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, वक्त मिला सब मुकम्मल हुई तो इन सूरतों की भी तशरीह हमारे सामने, एक एक लफ्ज की आए तो हमें बड़ा फायदा पहुंचेगा। यहां तो इसलिए जिक्र कर दिया कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बचपन के जमाने में उनके बाप समझा रहे हैं कि बेटे अपने इस ख्वाब को, तेरा ख्वाब बहुत बड़े नेमत की खबर दे रहा है और तेरी एक शान होने वाली है, तेरी पेशानी में मुझे कुछ और नजर आ रहा है और तेरा ख्वाब ये बता रहा है कि तू अपने तमाम भाइयों से अजमत ले जाएगा, यहां तक के अल्लाह तबारक व तआला तुझे तेरे वालिदैन से भी एक एतबार से अजमत अता फरमाएगा, क्योंकि याकूब अलैहिस्सलाम बादशाह तो हुए नहीं, नबी तो हुए हैं लेकिन नबूवत के साथ यूसुफ अलैहिस्सलाम को बादशाहत भी मिल गई, तो जाहिर है कि दुनियावी एतबार से एक मकाम मिला तो तेरा वो दर्जा होगा। तो इससे अहले इल्म ने एक नुक्ता यह बयान किया कि हर शख्स के सामने अपनी नेमत का इजहार न किया जाए, कहीं छुपाने की जरूरत पेश आए तो छुपा लिया जाए। मिन शर्रि हासिदिन इदा हसद, इसलिए हसद करने वाला बाज दफा ऐसा हसद करता है कि इंसान खत्म हो जाता है। हकीम अख्तर साहब, हजरत माना शाह राउल हक साहब के खलीफा गुजरे हैं पाकिस्तान में, अभी पिछले दिनों उनका इंतकाल हुआ, बहुत अजीम दर्जे के बुजुर्ग थे। तो वो जौनपुर का एक वाकया सुनाते हैं कि वहां शेर व शायरी हो रही थी तो उसमें एक मिसरा दिया गया था, तो उसमें एक था कि भाई इस मिसरे का कोई जोड़ लगा करके ले आए। मिसरा दे दिया गया, उसके बाद जोड़ लगाने की बात कही गई। मुझे सब मिसरा वो जहन में नहीं आ रहा पहला, तो हज़की मुख्तर साहब खुद ये लिखते हैं कि एक नौजवान ने उस पर मिसरा लगाया, जैसे ही मिसरा उस पर लगा तो बाकी शायर हक्का बक्का रह गए कि ये नौजवान लड़का, इसने इतना खूबसूरत मिसरा इस पर लगा दिया। अब उनसे उस मिसरा लग नहीं सका, तो जैसे ही हसद हुआ उस लड़के को, उस हसद की आग ने ऐसा खाया कि तीन दिन के बाद उसका इंतकाल हुआ। जिसका दूसरा मिसरा ये लड़का वो लगा कर लाया था कि ऐ सैले अश्क तू ही बहादे उधर मुझे, ऐ सैले अश्क तू ही बहादे उधर मुझे, ये उस लड़के ने मिसरा लगाया था। तो उस पर बाकी शोरा को जो उस उम्र में ज्यादा थे हसद पैदा हुआ और उस लड़के का तीन दिन के बाद इंतकाल हो गया। तो बहरहाल कुरान मुकद्दस की हमने सूरह यूसुफ को शुरू किया है, इसमें बहुत सी इबरतें आएंगी, अहकामात आएंगे, हमारे लिए नसीहतें आएंगी, हिदायात आएंगी,
तो इस पर हम गौर करते हुए चलें। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں کو درگزر فرما اے رب کریم ہماری لغزشوں کو معاف فرما ہمارے گناہ سمندر کے جھاگوں سے برات سے بھی زیادہ ہیں ریت کے ذروں سے بڑھ چکے ہیں اے لیکن مولا تیری رحمت کے سامنے کچھ بھی نہیں اپنی رحمت کے جھونکوں سے ہمیں محفوظ فرما اور اپنی رحمت کے دریا میں ہمیں ڈبو کر ہمیں گناہوں سے پاک اور صاف فرما رمضان کے رحمتیں عطا فرما مغفرت کا اشرہ بھی نصیب فرما آخری اشرے میں ہمیں عبادات تہجد اعتکاف شب قدر ان سب چیزوں کی تلاش نصیب فرما اے ہمارے کریم آقا ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری ضرورتیں پوری فرما ہماری بیماریوں سے شفا عطا فرما قرضوں سے ادائیگی کی شکل غیب سے پیدا فرما ہم نے تیرے دین کی خدمت کے لیے جو نیک